हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सब बहुत ही अच्छी तरह जानते हैं कि कोरोना की वबा पूरी दुनिया में किस तरह तबाही फैला रही है। तो इसी हवाले से मैं आप सबकी खिदमत में एक बहुत ही ज़बरदस्त, मुफीद और बेशतर लोगों का आजमाया हुआ एक कारआमद और ज़बरदस्त देसी नुस्खा आपकी खिदमत में पेश करूंगी, जो कि कोरोना के साथ साथ खांसी और सीने में बलगम से निजात के लिए बहुत ही मुफीद है। आप इसको अपनी मर्जी के मुताबिक कम या ज़्यादा बना सकते हैं। इसके लिए हमें चाहिए बादाम, दखनी मिर्च यानी कि सफ़ेद साबुत मिर्च और खालिश शहद। जैसा मैंने आपसे कहा था कि अपनी ज़रूरत के मुताबिक बना सकते हैं। आपने एक बादाम के साथ 10 अदद साबुत दखनी मिर्च यानी कि साबुत सफ़ेद मिर्च लेनी है, या फिर 10 बादाम के साथ एक चाय का चम्मच इस तरह से भरकर लेना है। तो चलें, अब हम इसको बनाते हैं। इसे हम शायद साइड पे रख लेते हैं। मैं इसे ग्राइंडर में बनाऊंगी। आप चाहे तो आप इसे हवन दस्ता में भी बना सकते हैं, और मैं इसको ग्राइंडर में बनाऊंगी। अगर आपके पास ग्राइंडर नहीं है तो आप हवन दस्ता यूज़ कर सकते हैं। चलिए, अब हम इसमें बादाम ऐड करेंगे और दखनी मिर्च यानी कि साबुत सफ़ेद मिर्च। अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हम इसका पाउडर बना लेंगे। इस तरह से देखिए, अभी कुछ बादाम इसमें रह गए हैं। अब इसे हम दोबारा से चलाएंगे ताकि अच्छी तरह से चलिए, अब हम इसको चेक करते हैं दोबारा से। कोई साबुत बादाम तो नहीं रह गया। ये देखिए कितने अच्छे से ये अभी भी है एक दो बादाम, उसको भी हम अच्छे से ये देखिए, ये भी थोड़ा सा और रह गया है। इसको हम एक बार और चलाएंगे। ठीक है, इस तरह से अब हम इसे ये हनी में मिक्स कर देंगे। आप चाहे तो इसे अपनी ज़रूरत के मुताबिक पतला या फिर गाढ़ा भी रख सकते हैं। मैं इसमें ये ऐड कर दूंगी। अगर कोई एक आध बादाम रह गया है तो हम इसे निकाल देंगे इस तरह से। जी, इस तरह हम इसमें इसको ऐड करेंगे। देखिए, थोड़ा सा ये नीचे बादाम की वजह से चिपक गया है। इसको हम इसे अच्छे से निकाल लेंगे। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे इस तरह से। ये देखिए, ये देखिए, हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने एक पेस्ट बना लिया है। इसका बहुत अच्छा सा पेस्ट बन गया है। आप जब बनाएं तो आपको ये लगे कि ये बहुत थिक हो रहा है तो आप इसमें हनी और ऐड कर सकते हैं। बस इस तरह का पेस्ट बनना चाहिए। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। आपने इसको दिन में 3 बार लेना है। आपने सुबह निहार मुँह लेना है 1 चाय का चम्मच, और दोपहर में आपने किसी भी वक्त लेना है, और रात को सोने से पहले 1 चाय का चम्मच लेना है। सुबह जब आप लें तो आधे घंटे तक आपने कुछ नहीं खाना पीना। इसी तरह आपने दोपहर में लेना है, और फिर रात में सोने से पहले आपने ये लेना है, और उसके आधे घंटे तक आपने कुछ नहीं खाना पीना। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। इससे आपको इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। आप ज़रूर ट्राई करिएगा, और इंशाल्लाह ताला आपको इससे बहुत फ़ायदा होगा। फ्रेंड्स, प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। हो सकता है कि आपके शेयर करने से किसी की जान बच जाए और इस तकलीफ़ से निजात मिल जाए देसी तरीके से।
तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। बहुत जल्द आपकी खिदमत में नई वीडियो के साथ हाजिर होंगी।